दोस्तों देखिए, जहाँ पे गेम खेला जाता है, जो भी गिलास के रंग से गुब्बारे के रंग से मिला देगा उसको पूरे 1 लाख रुपए मिलेंगे। फिर क्या दोस्तों, इसमें कौन जीतेगा? 1 लाख रुपए सभी लोग आते हैं, गांव वाले भाग भाग के। लेकिन दोस्तों वहां पे जो ही जीतेगा, जो गुब्बारे का रंग वो पानी का रंग से मिला देगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक गलती होती है, या फिर छोटा सा बच्चा आता है। लेकिन क्या दोस्तों, छोटे से बच्चे ने 1 लाख रुपए जीत पाता कि नहीं? दोस्तों छोटे के बच्चे को भी 1 लाख रुपए नहीं मिलते हैं। फिर क्या दोस्तों, यहाँ पे दादी माँ आती है। लेकिन दादी माँ तो इतना अच्छा कमाल करे जो कि आप देख के खुश हो जाओगे। लेकिन दादी माँ के बेटे का पूरा तबीयत खराब होती है, दादी माँ पूरे 1 लाख रुपए जीत जाती है। लेकिन दोस्तों, आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, सिर्फ तो माँ देने वालों को ही लाइक करते हो। फिर फाइनली दोस्तों, अंकल के ऊपर भी पानी बरसाया जाता है, जो भी नहीं जीतेगा उसको